असल नाजरीन खबर नई हाशमी ऑफिशल में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ हमारी आज की कहानी है सुल्तान राही और मुस्तफा कुरैशी की शोर आफाक फिल्म मौला जट की हिरोइन मुखोजटी आसिया का अमेरिका में किन हालात में इंतकाल हुआ था हम आसिया के बारे में एक कहानी पहले भी आपको सुना चुके हैं और उस कहानी में आपको बताया था कि कैसे एक फ़िल्म कैमरा मैन उससे ज़बरदस्ती करने के लिए एवरन्यू स्टूडियोज के मालिक आगा जिए गुल के कमरे में ले जाता है और वहाँ कैसे एक चौकीदार आता है आसिया की पिटाई करता है आसिया वहां से शर्मिंदगी में कैसे घर जाती है और फिर क्या क्या होता है ये हम आप कहानी सुना चुके हैं आज की कहानी सिर्फ यह है कि अपने दौर में लाखों करोड़ों दिलों की धड़कन रहने वाली अदाकारा आसिया जिसने फिरदौस बेगम की जगह ली थी फिरदौस बेगम की जगह उस वक्त ली थी जब फिरदौस का और एजाज का मुआशा चल रहा था और मलका तरन्नम नूर जहां अभी तक एजाज साहब एजाज दुरानी साहब के निकाह में थी और मलका तरन्नम नूर जहां ने ऐलान कर दिया था कि वो किसी ऐसी फिल्म में फिल्म के लिए गाने नहीं रिकॉर्ड कराएगी जिसकी हिरोइन फिरदौस होगी तो फिल्म साजों ने लामोह फिरदौस को छोड़कर और मरकैरा जहान का साथ दिया था और इसी चक्कर में अदाकारा आसिया जो अभी इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुई थी उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता फिरदौस बेगम की जगह ली और फिर आसिया बेगम ने कितनी बड़ी बड़ी फिल्मों में कितने बड़े बड़े रोल अदा किए कितना नाम कमाया कितना पैसा कमाया इसके बावजूद कि उसे उसका एक मामू और एक मुबैना बाप मामू भी शायद मुबैया था ये दोनों आदमी उसे सोने की चिड़िया समझकर लाहौर लाए थे और उसे अक्सर ये आपको मैं बता चुका हूँ कि जुए में भी हार दिया करते थे जुए में इस तरह हारते थे कि जब स्टूडियोज के जुआ खानों में उस वक्त जुआखने भी एक दो चला करते थे स्टूडियोज में बहुत मशहूर होते थे एक खलीफा नज़ीर का भी जुआ खाना हुआ होता था वहाँ ये दोनों साहबान जो ख़ुद को आसिया के मामू और बाप कहलाते थे वहाँ पर जुआ खेला करते थे और जब ये बड़ी रकम हार जाते तो आसिया को इस तरह जुए में आ जाता था कि अगर हम बाजी हार गए तो जीतने वाले की वो डायरेक्टर हो या प्रोड्यूसर हो या एक्टर हो उसकी अगली फिल्म में आसिया बिना मुआवजा काम करेगी तो बहरहाल वो एवर न्यूज स्टूडियोज में आसिया के साथ जो कुछ हुआ था वो कहानी आप सुन चुके हैं उसके बाद आसिया अमरीका चली जाती है 9000 9 मार्च 2012 को मुझे आसिया के इंतकाल की खबर मिलती है तो खुरम नाम का एक नौजवान मुझे इतला देता है कि आसिया अमरीका में इंतकाल कर गई है तो मैं कहता हूँ कि हम खबर देंगे तो मेरे पास तो कोई एविडेंस नहीं है वो कह रहे कि उसकी एक रिश्तेदार खातून ने बताया है जिसके वो हमसाए में रह रही थी आसिया तो सबूत के तौर पे उसने अपने रिश्तेदार खातून से उस घर की मालकन की तस्वीर मंगवाई जहाँ आसिया ने इंतकाल किया था और आसिया की भी एक तस्वीर भिजवाई गई सबूत के तौर पे आसिया की जो तस्वीर भिजवाई गई थी यही तस्वीर मेरी आज की कहानी का आगाज है और यही आज की कहानी का अंजाम है कि अदाकारा आसिया ने किन हालात में दम तोड़ा था आसिया की जो तस्वीर थी वो एक शादी में उतारी गई थी और आसिया ने उस शादी में जो लिबास पहन रखा था वो नौकरानियों वाला लिबास था पता नहीं कितने बुरे हालात में किसके घर में वो नौकरानी के तौर पे आखिरी दिनों में जिंदा रही जो कुछ कमाया था जो कुछ बनाया था वो उसका नाम नहाद मामू नाम नहाद बाप खा गया और आसिया अपनी इज्जत की खातर इस मुल्क को खैरबा कह गई और इस मुल्क के करोड़ों प्रस्तार जो लाखों प्रस्तार थे आसिया के उनको पता भी ना चलता अगर वो खातून अमेरिका से खरन को फोन ना करती तो नाजरीन आज की कहानी खत्म करने से पहले मैं आपसे फिर गुजारिश करूंगा खबर ने माश में को सब्सक्राइब करें लाइक करें और दोस्तों को फॉरवर्ड करें थैंक यू